पिपली खाने के फायदे। नंबर 1, पिपली आपके डाइजेशन को दुरुस्त करती है और आपको कॉन्स्टिपेशन से बचाती है। नंबर 2, पिपली का सेवन अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी समस्याओं में राहत देता है। यह कफ निकालने और सांस की नली को साफ करने में हेल्पफुल है। नंबर 3, पिपली बॉडी को एनर्जी देती है और थकान कम करने में मदद करती है। रोजाना इसके सेवन से आपकी बॉडी तरोताजा रहती है। नंबर 4, पिपली का सेवन ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है। इसके खास तत्व बॉडी में शुगर लेवल को बैलेंस रखने में सहायक है। ऐसे और भी हेल्थ टिप्स के लिए हमें फॉलो कीजिए।